अब देख लो भाई लाइन, एक ये आ रही बस, एक सामने, एक ये आ रही, 3 लाइन इनकी होगी। एक वो हैवी मोटर खड़ी है। बात बताओ हम कि जाओ भाई, 4 लाइन बना रखी है बस्सा की नजरगढ़ में भाई। बहुत तगड़ा जाम लगा रखा है इन बस वाला ने। 1 2 3, ये 3 लाइन है भाई। यह नंबर देख लो बस का। बताओ ये आम आदमी देखो, वो गाड़ी फंस गई बेचारी, कित जावा भाई। एक गाड़ी आ रही जो कि ड्यूटी डाटी जाना हो तो सब लेट होने लग रहे। देख लो भाई, ये देखो सारे में बस है, बस चल लेंगे तो गाड़ी की चल लेंगे भाई।